देखिए दो दिन आठ को इलेक्शन हुआ और दो दिन में हलचल मच जानी ये कहीं ना कहीं उनके लिए खतरे की घंटी तो है और इतनी जल्दी उनको मीटिंग बुलाना तो मेरा ख्याल है कि वो जल्दी टूट जाएंगे जो हम मैंने कल भी कहा था कि पंजाब में मेट्रम पोल आएंगे तो आज की मीटिंग जो इतनी जल्दी और इतनी घबराहट में बुलाना हो और पूरे के पूरे एम को जब पार्टी हारती है मंथन तो होता है वहाँ की स्टेट का होता है दूसरी स्टेट का नहीं होता तो उन्होंने ये देख लिया कि कहीं दिल्ली में जो हुआ है वो पंजाब में ना हो जाए दो साल पड़े हैं पर मैं एक बार कहता हूँ कि जितना वहाँ घबराहट है उनके एम में वो नहीं चल पाएंगे जो पंजाब के हालात हैं इस टाइम गैंगस्टरिज्म टेररिज्म जहाँ का चीफ मिनिस्टर वहाँ दीवार पर लिखा हो कि खालिस्तान जिंदाबाद जहाँ उसका झंडा खालिस्तानियों का बढ़ाकर चले जाए तो चीफ मिनिस्टर वहाँ इतना कावड़ है कि वो वहाँ से भाग ही गया फ्लैग थे के झंडा फहराने से ही भाग गया उसको कहना चाहिए था कि अगर खालिस्तानी में दम है तो मैं झंडा फहरा रहा हूँ जरूरत है तो आओ ये हमारा पंजाब का चीफ मिनिस्टर नहीं कह सका पंजाब की धरती जो है वो ब्रेव और मर्दों को पसंद करती है ऐसे डरपोकों को पसंद नहीं करती इस धरती ने जब अफगानी अब्दाली हिंदुस्तान को लूटने के लिए आया करते थे तो दरिया खैबर जो जे के में है वहाँ सबसे पहले महाराजा रंजीत सिंह ने कब्जा किया और उनका रास्ता रोक दिया ये रास्ता रोकने वाले हैं किसी गलत काम का पर ये चीफ मिनिस्टर आगे लगकर आप ही भाग जाए तो क्या होगा अब तो दूसरी बात आप कह रहे हैं कि मीटिंग जहां बढ़ानी ये पंजाबियों के लिए खतरे की घंटी है जो आदमी दिल्ली की लोग समझ गए हैं इनकी लफाफेबाजी इनका झूठ और इनकी फ्रेम जो एक चीफ मिनिस्टर जी कह रहा है कि जमुना का पानी जहर भेज रहा है इससे बड़ी शर्मनाक बात हो ही नहीं सकती कोई चीफ मिनिस्टर वही पानी मैं पी रहा हूँ कोई आप पी रहे हैं वो केजरीवाल पाँच नंबर में पी रहा मेरा सात नंबर है तो अगर वैसी थी गवर्नमेंट इनकी थी इनको हरियाणा गवर्नमेंट के अगेंस्ट एफआईआर करनी चाहिए थी सैंपल भेजने चाहिए थे और फिर पता चलता दूसरा इन्होंने कहा कई बार कह दिया कि ऑपरेशन लोटस पता नहीं कौन सा लोटस है उसकी आज तक समझ ही नहीं आई वो ना बीजेपी भी ना बीजेपी और दोनों रले हुए हैं इन्हें कहा पंद्रह करोड़ दे रहे हैं इसको चाहिए था कि देखिए आपको मैं कॉल करता हूँ तो मेरा नाम आएगा कि भाई मैं आपको देने के लिए तो इनका था कि उस नाम उस आदमी के ऊपर बाई नेम एफ आई करते कहते जी पैसे देने के लिए आया है तो ऐसा कुछ नहीं है और ना ही बीजेपी वालों ने आज तक उसके उपर, इनके ऊपर कि जो झूठ बोल रहे हैं, हम एफ आई आर करवाते हैं हमारे पास आओ ये ड्रामा कर दिया कि वहां एंटी करप्शन ब्यूरो को भेज दिया तो बाहर से ही चले गए गे दो घंटे खड़े हैं जी इनकी स्टेटमेंट लेनी है स्टेटमेंट लेने की जरूरत क्या है स्टेटमेंट तो आ गई जब वो बोल गए तो उसके आगे स्टेटमेंट के एफ आई आर करते आ जाते कि आओ भाई कोर्ट में आओ अपनी स्टेटमेंट दो ये दोनों ड्रामेबाज हैं पर एक बात पक्की है कि पंजाब में मिड टर्म पोल आएंगे और बहुत जल्दी आएंगे आप इंडिया क्राइम न्यूज जुलम के खिलाफ जंग आप देख रहे हैं इंडिया क्राइम न्यूज